कोई भी चीज़ जो आपकी नाक को परेशान करती है, नाक में जलन पैदा करती है, नाक बहने का सबब बनती है, भरी हुई नाक छींक का सबब बनती है। नज़ला, ज़ुकाम और फ्लू जो इन्फेक्शन पैदा करते हैं भी फ्लू का सबब बनते हैं। छींकें बैक्टीरिया और वायरस और दूसरे छोटे ज़र्रात को साफ करके जिस्म की हिफाजत करती हैं। नाक में किसी बैरूनी चीज़ की मौजूदगी या उसके किसी ऐसे मुहर्रक का सामना जो दिमाग में आपके छींक के मरकज़ को बंद कर देता है, जो आपके गले, आंखें और मुंह को मजबूती से बंद करने के सिग्नल दिमाग भेजता है, ताकि सीने के पट्टे और आपके गले के पट्टे भरपूर तरीके से सुगड़ते हैं, जिसका सबब नाक से तेज़ हवा यानी छींक आती है। अगर आपको छींकों की बार बार शिकायत हो तो आप होम्योपैथिक इलाज करवाइए। होम्योपैथिक की अद्वियात आपकी छींकों को, आपके सांस की अमराज को, आपके नाक की इन्फेक्शन को मुकम्मल ठीक कर देती हैं।